નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલમાં સોચ અપની અપની આ પાઠના સ્વ અધ્યન પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે શીખવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલ ને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો સારો લાગે

એટલે પાઠનું નામ બતાવશે જેમાં તમે વિડિયો ઉપર ક્લિક કરશો તો વિડિયો જોવા મળશે અને પીડીએફ ઉપર ક્લિક કરશો તો તમને પીડીએફ જોવા મળશે તાશા રાખું છું અમારી એપ્લિકેશન આપ સૌને ગમશે જરૂરથી ડાઉનલોડ કરજો જે एकदम ફ્રી છે કોઈ પણ પ્રકારના ચાર્જ વગર તમે વિડિયો અને પીડીએફ બંને જોઈ શકશો તો ચાલો મિત્રો હવે આપણે શરૂ કરીએ પાઠ 4 سوچ apni apni પ્રશ્ન હે एक सही विकल्प चुनकर निशान कीजिए तो यहां पर हमें जो चित्र दिया गया है उस चित्र को देखकर हमें आगे जो प्रश्न दिए गए हैं, उन प्रश्नों के उत्तर देने हैं जैसे कि पहला प्रश्न चित्र किस समय का है तो चित्र सुबह का है दूसरा है, चरवाहे है के बिल्कुल नजदीक में कौन है तो उत्तर होगा कुत्ता तीसरा लड़कियां क्या कर रही है तो उत्तर होगा तितली के पीछे दौड़ रही है चौथा सूरज निकलने पर पक्षी क्या कर रहे हैं तो दाना चुग रहे हैं पांचवा चरवाहा क्या कर रहा है तो गाय चरा रहा है छठा चित्र में कितने घर है तो चित्र में पांच घर है प्रश्न दो अपनी पाठशाला के बारे में दस बारह वाक्य लिखिए विद्यार्थी मित्रों रूप नमूनारूप मुन, वाक्य तुम्हारे तुम्हारी शाला ने ध्यान में राखी ने तो चलो जिसमें पहला मेरी पाठशाला का नाम खाली जगह है तो आपको यहाँ पर आपकी पाठशाला का नाम लिखना है यह शहर के बीचो बीच स्थित है यदि आपकी पाठशाला गांव में है तो आप गांव भी लिख सकते हैं अगला वाक्य मेरी पाठशाला बहुत बड़ी और सुंदर है मेरी पाठशाला में दस कमरे हैं। मेरी पाठशाला में एक बड़ा खेल का मैदान है मेरी पाठशाला में एक पुस्तकालय है मेरी पाठशाला में कंप्यूटर लैब है मेरी पाठशाला में कक्षा से एक से आठ तक है मेरी पाठशाला में आठ शिक्षक है मुझे मेरी पाठशाला बहुत अच्छी लगती है इस प्रकार आप अपनी पाठशाला के बारे में लिख सकेंगे प्रश्न तीन नीचे दिए गए चित्र के आधार पर पांच सात वाक्य लिखिए तो चलिए इस चित्र के आधार पर हम वाक्य लिखते हैं यह एक बगीचे चित्र एक बगीचे का है चित्र में दो बच्चे दिखाई दे रहे हैं। एक लड़की फिसल पट्टी से फिसल रही है एक लड़का फिसल पट्टी के पास खड़ा है चित्र में एक पहाड़ दिखाई दे रहा है बच्चे खेल का आनंद ले रहे हैं। प्रश्न चार नीचे दिए गए चित्रों को देखकर कहानी पूर्ण कीजिए और कहानी पूरी करने में दिए गए शब्दों की मदद ले सकते हैं तो आपने बातुनी कछुआ यह कहानी तो सुनी ही होगी यहाँ पर हमें उसके चित्र दिए गए हैं और इस चित्र के आधार पर हमें आगे की जो कहानी है वह पूरी करनी है तो चलिए हम सही विकल्प चुनकर बातूनी कछुआ कहानी लिखिए तो चलिए हम लिखते हैं एक झील पर एक कछुआ और दो सारस रहते थे वे तीन अच्छे मित्र थे गर्मियों में झील सूखने लगी तो सारस ने बताया कि दूसरे जंगल में एक झील है हमें वहीं जाना चाहिए उन्होंने एक छड़ी ली और कछुए से कहा कि तुम अपने मुंह से पकड़ लो और बोलना मत चाहे जो हो जाए दोनों सारस ने छड़ी के कोनों को अपनी चोंच में पकड़ लिया और उड़ने लगे तीनों को उड़ता देख बच्चे बड़े सभी हंगामा मचाने लगे तभी कछुआ बोला ये शोर क्यों कर रहे हैं तभी नीचे गिरकर वह मर गया तो इस प्रकार बातूनी कछुआ यह कहानी हमें जो खाली जगह है उसमें योग्य शब्द लिख के पूरी करनी है उसके बाद प्रश्न नंबर पांच यहां पर बगीचे पेड़ पौधे बादल बारिश आदि का प्राकृतिक चित्र बनाइए तो विद्यार्थी मित्रों अं जो जगह आपेली है तो जगह तो में સરસ મજાનું કુદરતી દ્રશ્યનું ચિત્ર દોરવાનું છે જેની અંદર તમે વૃક્ષો દોરી શકો છો નદી દોરી શકો છો વાદળ દોરી શકો છો વરસાદ વરસતો હોય તેવો વરસાદ પણ બતાવી શકો છો સરસ મજાનું મકાન પણ બનાવી શકો આ પ્રકારે એક સરસ મજાનું ચિત્ર બનાવી અને એ ચિત્રની અંદર તમારે રંગો પૂરવાના છે આશા રાખો તમને આ ચિત્ર ગમશે અને તમે સરસ મજાનું ચિત્ર પણ દોરશો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણો પાઠ ચાર ચાર સોચ અપની અપની ના સ્વ અધ્યયન પોથીના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો પૂરા થાય છે આગળના પાઠના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો તેમજ પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી જઈ અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસટીડીએ થી બાર ગુજરાતી